हेलो एवरीवन आपण मैंने जानते मुझे जो रोचे से पाखरे गोटे बहुत ही सुंदर गोटे सीन अच्छी देखिए देखो देखते के सुंदर लगुच ना सका उठिले मन खुशी हो जाए ये गोटे टावर देखा जाऊँ ना ये पाखर गोटे मंदिर अच्छी से सका सका गोटे गीत बाजे हरे कृष्ण हरे राम से शुणिक मो दिन गुटा पूरा एकदम सॉलिड जाऊँगी आपण मानू केमती लगे भिडियोटा कहे।